रिलैक्स। बस गीला छोड़ दीजिए। ये जो पेल्विस है ना, पहले जो उड़ रहा था, जी जी गैप भी था। हाँ, ये जैसे टच होने से ये उड़ रहा था, अभी इसका गैप भी खत्म हो गया, यहाँ भी इधर भी पूरा खत्म हो गया, पूरा क्लियर, ये खुल गया। तो यहाँ से ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा होगा, आपको जो बैलेंस, जैसे ये थोड़ा सा भी जो लटक के चलने का जो थोड़ा सा भी, वो भी नहीं रहेगा। ठीक है? हाँ, पूरा अलाइनमेंट हो गया। जैसे आज सर्वाइकल बहुत अच्छे से सेट हुआ। ठीक है। अभी जो सर्वाइकल में ऐसे थोड़ा सा भी जो कर्व जैसा ऐसे बैंड हो रहा था, ये देखिए वो सीधा हो गया। अभी ज्यादा देर अब सीधा बैठ, 90% पीपल जो होते हैं ऐसे बैठ के बैंड ऐसे झुक जाते हैं, 2-3 सेकंड भी ऐसे स्टे नहीं हो सकते, अचानक ऑटोमेटिकली हाँ, वो स्पाइनल ऐसे हो जाता है। अभी जो अलाइनमेंट हुआ सीधा बैठ पाएगा। ठीक है। अब प्रिकॉशन क्या है? सिर्फ पहले दिन जब आए थे जी, तो उस टाइम में आपको क्या क्या दिक्कत है, एक बार बोलिए। एक्चुअली तो मेरा सीवियर लोअर बैक पेन यही है प्रॉब्लम था, और ज़्यादा देर खड़ा हो नहीं पाता था। तो फर्स्ट डे थोड़ा रिलीफ हुआ, और सेकेंड डे आज बहुत रिलीफ हुआ, थर्ड सेशन से बहुत रिलीफ हो रहा है। थर्ड सीजन से बहुत रिलीफ हुआ। जी, ठीक है। तो थेरेपी लेके कैसा महसूस हो रहा है आपको, मतलब रिलैक्स कैसा और लग रहा है? एकदम फ्लेक्सिबल नहीं। ये जो प्रॉब्लम था कितना दिनों का, मतलब कितना दिन पूरा? तो नहीं, ये साल का है, मतलब बहुत आगे। मतलब फिजियो किया मैंने, एक्यूप्रेशर किया, फिजियो भी किया, थोड़ा मतलब दिन बहुत सारे ट्रीटमेंट किया। हाँ जी। ठीक। लेकिन कायरो मैंने जो सुना था तो उसके बारे में मैंने थोड़ा स्टडी भी किया। तो बॉडी का एलिमेंट तो जरूरी है, एक्चुअली अलाइनमेंट इज इम्पोर्टेंट। अब कहाँ से बिलोंग करते हैं, हम मतलब सिक्किम, नॉर्थ सिक्किम से करते हैं। नॉर्थ सिक्किम से जी करते हैं। ठीक है सर, तो आपका जो वीडियो लिया, जी, तो आपका परमिशन होगा तो हम लोग सोशल मीडिया में छोड़ ना सकते हैं। ठीक है, ठीक है, कोई अपना दिक्कत एक्सपीरियंस तो शेयर नहीं। करना पड़ता है। थैंक यू सर। जी।